We stopped last week. Last week we began the topic of pouring out of grace. जय मसीह की हमने जो पिछली जगह जहां पे जाना and we spoke about how the apostle Paul wrote to Timothy in 1 Timothy chapter 1 verse 14 grace of our Lord Jesus Christ was poured out upon me abundantly along with the faith and love in Christ Jesus. हम देखते हैं पहला तिमोथी पहला अध्याय 14वीं आयत में हमारे प्रभु यीशु का अनुग्रह उस विश्वास और प्रेम के साथ जो मसीह यीशु में है बहुतायत से हुआ. Now the fact is that the Lord pours out His grace, faith and love into us because of He loves us and it's the grace of God. और परमेश्वर अपना प्रेम अनुग्रह और अपने जो अनुग्रह जो है वो हम विश्वास हमारे पे डालता है क्योंकि वो हमसे बहुत प्रेम करता है. The apostle Paul wrote about that to Timothy, and the good news for us is God shows no favoritism, and even as we learn to receive grace from God, we can also receive the abundant provision of grace. और ये परमेश्वर का अनुग्रह है कि परमेश्वर जो है अपना अनुग्रह हम पे देता है और बहुतायत से हमारे को वो अनुग्रह देता है. And faith and love are all gifts of God through Christ. और प्रेम और विश्वास जो है ये सब परमेश्वर की ओर से ही सब दान मिला है. The love of God is poured on the heart of the Holy Spirit according to Romans 5:5. रोमियो 5:5 के अनुसार परमेश्वर का प्रेम और अनुग्रह हमारे पे हमारे हृदय में उंडेला गया है. Romans 12:3 says we all have a measure of faith which God has given us. और रोमियो 12 अध्याय उसकी तीसरी आयत में लिखा है क्योंकि उस अनुग्रह के कारण जो मुझे मिला तुम हर एक से कहता हूँ जैसा समझना हर एक को उसने अपनी ओर से अनुग्रह दिया है. And grace by definition is something good we receive which we don't deserve. और अनुग्रह का मतलब वो है जो हम जिसके लायक नहीं है पर हमारे को अपनी ओर से परमेश्वर ने दान में दिया है. So very good news for us to know that faith, love, grace, all the blessings of God are freely given to us even as we learn to receive these gifts of God. और ये बड़े खुशी की बात है कि परमेश्वर का अनुग्रह प्रेम और विश्वास जो है हमारे को बहुतायत से मिला है और जैसे हम उसके ऊपर उसके विश्वास में उसके प्रेम में बढ़ते जाते हैं वो हमारे को बहुतायत से देता चाहता है. Last Wednesday we began to discuss about the things that hinder this grace being poured out into our hearts, into our lives. और पिछले बार हमने देखा था कि वो कौन सी बाधाएं हैं जो इस अनुग्रह को हमारे हृदय में उंडेले जाने से रोकती हैं. We spoke about three things. और हमने तीन बातों को देखा था. First was pride. पहला था घमंड. Book of Proverbs 3:34 says, God opposes the proud, He gives grace to the humble. और नीति वचन 3:34 में लिखा है कि परमेश्वर जो है घमंडी से तो घृणा करता है पर जो नम्र है उस पर अनुग्रह करता है. This verse reveals God's nature that by nature is a God who showers His grace upon those who are humble. और इसका इससे पता चलता है कि परमेश्वर का स्वभाव कैसा है वो जो नम्र लोग हैं उनके ऊपर वो दीनता अनुग्रह देता है उन्हें. It's applicable for the New Testament also because that's what you read in the 1 Peter chapter 5 verse 6 and also in James chapter 4 verse 9 and 10. और पत्रस पहला पत्रस उसका पांचवा अध्याय उसकी छठी आयत में हम पढ़ते हैं और इसी बात को हम याकूब की पुस्तक में भी इस बात को देखते हैं. We're going to see in all these various ways of receiving grace how in the life of the apostle Paul all the hindrances were thrown away. He was a humble man and he remained a humble man. और हम देखते हैं कैसे ये सारी बाधाएं पौलुस के जीवन से हटा दी गईं क्योंकि वो एक नम्र व्यक्ति था और नम्रता के कारण ये सारी बाधाएं उसके जीवन से हटा दी गईं. And second hindrance we read about is the fact that when you have bitterness in a heart, then again we hinder grace. Hebrews 12:15. और इब्रानियों 12:15 आयत के अनुसार जो हमारे दिन में मन में कड़वाहट होती है वो भी इसको एक बाधा देती है अनुग्रह को आने से. And again he spoke about the apostle Paul, how when he was in prison in Rome, the people outside the prison preaching the gospel out of envy and rivalry. और कैसे हम देखते हैं पौलुस जब जेल में था और बहुत से लोग बाहर सुसमाचार सुना रहे थे पर घृणा और कड़वाहट से भरे हुए करके दिल में भरी हुई थी उनके. But Paul had no problem with that. He says, what does it matter? Christ is preached, therefore I rejoice. पौलुस कहता है कि मेरे को इससे कोई परेशानी नहीं है जब तक कोई यीशु मसीह का सुसमाचार प्रचार हो रहा है. There is no bitterness against them even though they were preaching the good news of Christ with the wrong motivation to stir up trouble for Paul while he was in prison. मतलब रिपीट करना.
Paul had no bitterness against these people, even though they were preaching the gospel to stir up trouble for Paul while he was in prison. और हम देखते हैं पॉलुस ने को इससे कोई परेशानी हुई नहीं जब जबकि वो पॉलुस जब जेल में था उसके लिए समस्या खड़ी करना चाह रहे थे. There was no bitterness in him against these people. उन लोगों के लिए उसके दिल में कोई कड़वाहट नहीं थी. The third hindrance we looked at last week was idolatry. और तीसरी जो बाधा थी वो हमने देखी थी मूर्ति पूजा. In Jonah chapter 2 verse 8, Jonah while in the belly of the fish, he makes an amazing statement. योना दूसरा अध्याय उसकी आठवीं आयत में जब योना मछली के पेट में है तो एक अद्भुत एक बात बोलता है. Those who cling to worthless idols forfeit the grace that could be theirs. मतलब जो लोग धोखे की व्यर्थ वस्तु पर मन लगाते हैं वह उस करुणा निधान को छोड़ देते हैं. And we forfeit that grace because we have idols in our hearts. और हम उस अनुग्रह को छोड़ देते हैं क्योंकि हमारे हमारे हृदय में मूर्तियां हैं. And idols need not necessarily be physical idols that people worship. It could be anything that takes the place of God. और ये मूर्ति जो है कोई भी शारीरिक कोई रूप वाली बात नहीं हो सकती. कोई भी ऐसी बात जो हमारे हृदय में जो परमेश्वर की जगह ले रही है वो ही मूर्ति है. Our family members can be idols. हमारे परिवार के लोग हमारे लिए मूर्ति हो सकते हैं. Relationships can be idols. हमारे जो रिश्ते हैं वो हमारे लिए मूर्ति हो सकते हैं. Our fellowship and church can become an idol. हमारी संगति हमारी कलीसिया भी हमारे लिए मूर्ति बन सकती है. A ministry can become an idol. हमारी सेवकाई एक मूर्ति बन सकती है. And these come in the way of serving a living God. और कोई भी बात जो परमेश्वर की जीवते परमेश्वर की सेवा करने में बाधा बनती है वो मूर्ति है. So anything that takes the place of God is an idol. In fact, New Testament in Colossians 3:5 and Ephesians 5:5, Paul identifies greed as idolatry. और इफिसियों और गलतियों 5:5 में हम पढ़ते हैं कि जो लालच है वो एक मूर्ति के समान है. But I'm going to speak on two more hindrances in grace. आज हम दो और बाधाओं को देखेंगे जो हमारे हृदय में अनुग्रह को आने से रोकती हैं. And then I talk about how to grow in grace even as we receive grace from God. और हम देखेंगे कैसे उस अनुग्रह में हम बढ़ते जाएं जब परमेश्वर से हमारे को इस अनुग्रह मिलता है उस आशीष को कैसे हम प्राप्त कर सकते हैं. The fourth hindrance in grace is laziness. और चौथी जो बाधा है वो है आलस्य. Lethargy. काम नहीं करने वाली बात. You may wonder how can lethargy and laziness hinder the grace of God. और हमें अचंभा होगा कि कैसे आलस्य काम करने की ना करने की इच्छा कैसे ये बाधा बन सकती है परमेश्वर के अनुग्रह में. In 1 Corinthians 15:10 Paul writes. पहला करिन्थियों 15:10 में पौलुस ऐसा लिखता है. By the grace of God I am what I am. परंतु मैं जो कुछ भी हूं परमेश्वर के अनुग्रह से हूं. And his grace to me was not without effect. और उसका अनुग्रह जो मुझ पर हुआ है वो व्यर्थ नहीं हुआ. No, I worked harder than all of them, yet not I, but the grace of God working within me. परंतु मैंने उन सब से बढ़कर परिश्रम भी किया तो भी यह मेरी ओर से नहीं परंतु परमेश्वर के अनुग्रह से जो मुझ पर हुआ था. What Paul is saying is, I received grace from God to be able to work hard to receive more grace from God. पौलुस कह रहा है कि मेरे को परमेश्वर से अनुग्रह मिला कि मैं मेहनत कर सकूं ताकि और भी ज्यादा परमेश्वर का अनुग्रह मुझे मिल सके. A simple practical way by which we hinder grace by laziness is when God wakes us up in the morning, we don't get up out of bed. और एक बड़ा साधारण सा उदाहरण है कि आलस्य का कि जब परमेश्वर हमें सुबह उठाता है प्रार्थना करने के लिए पर हम नहीं उठते. Now to be able to have fellowship with a God who's holy and loving is a privilege, is a grace of God if we can approach him freely. और परमेश्वर के साथ संगति करना उसके साथ समय बिताना ये हमारे लिए बड़े आदर की बात है और परमेश्वर ये हमारे को फ्री में मुफ्त में हमें देता है. Anytime, anywhere, any place, any manner, any posture we can approach our God. हम किसी भी समय किसी भी जगह किसी भी स्थिति में किसी भी शरीर की दिशा में हम परमेश्वर के साथ उसके साथ समय बिता सकते हैं. The nature of God is He wants to talk to us whenever we are willing to listen. He wants to speak to us whenever we are listening to listen again. और परमेश्वर का स्वभाव ऐसा है कि जब भी हम सुनने के लिए तैयार हैं, वो हमसे बात करने के लिए तैयार है. And therefore, when we beat our bodies and make us slaves to listen to God and work hard, we can receive more and more grace from God and be built up in faith. और जब हम अपने शरीर को मारते कूटते हैं इस हालत से हम हावी हो जाते हैं तो परमेश्वर का अनुग्रह जो है हमारे को मिलता है. When the Lord fed more than 5,000
young men with bread and fish. There are more others also there. Elders, women, children were there. और परमेश्वर यीशु मसीह ने जब 5,000 लोगों को रोटी खिलाई उसमें बड़े बुजुर्ग लोग भी थे औरतें बच्चे थी वो अलग थे एंड देन यू फाइंड दे आर ऑल फॉलोइंग जीसस बिकॉज़ ऑफ ब्रेड एंड फिश और उसके बाद हम देखते हैं सब प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलने लगते हैं सिर्फ इसलिए कि हमें मछली और रोटी खाने को मिलेगी इन जॉन 6:27 ही टेल्स देम डू नॉट वर्क फॉर फूड दैट स्पॉइल्स बट फूड दैट एंड्यूर्स टू एवरलास्टिंग लाइफ बोलते हैं यमुना 6:27 में नाशवान भोजन के लिए परिश्रम ना करो परंतु उस भोजन के लिए जो अनंत जीवन तक ठहरता है जिससे मनुष्य का पुत्र तुम्हें देता है देगा वो अपने उसकी छाप में उसके लिए परिश्रम करो व्हाट डज इट मीन वी आर सपोज्ड टू वर्क फॉर दैट फूड वी हैव टू स्पेंड टाइम विद गॉड टू बी टॉट बाय हिम टू हैव फेलोशिप विद हिम और इसका मतलब क्या है कि हमें परमेश्वर का भोजन पाने के लिए उसके साथ समय बिताना है उसे सीखना है उसके साथ हमारे को लगे रहना है Two things in this world never change. दो बातें हैं संसार में जो कभी बदलती नहीं है Only two things never change. दो ही चीजें हैं जो नहीं बदलती One is God himself. एक तो परमेश्वर खुद Malachi 3:6 I the Lord do not change. मलाकी 3:6 के अनुसार कि मैं जो परमेश्वर हूँ बदलता नहीं Number two, the word of God never changes. दूसरा है परमेश्वर का वचन वो कभी बदलता नहीं In Matthew 24:35 Jesus says, Heaven earth will pass away, my word will never pass away. और मत्ती 24 उसकी 35वीं आयत प्रभु यीशु मसीह कहते हैं आकाश और पृथ्वी टल जाएगी परंतु मेरा वचन नहीं टलेगा इफ वी आर अ वाइज पीपल अ पीपल हु आर इंटरेस्टेड इन एटर्निटी वी विल स्पेंड आवर टाइम फोकसिंग ऑन द प्रायोरिटी ऑफ ग्रोइंग इन द नॉलेज ऑफ गॉड एंड ग्रोइंग इन द वर्ड ऑफ गॉड और हम जो परमेश्वर के लोग जो अनंत काल में उसके साथ समय रहने के लिए तैयार हो रहे हैं हम उसके साथ अपने समय बिताएंगे उसके साथ उसकी संगति में रहना पसंद करेंगे In the Old Testament time, there's a prophecy in Jeremiah 31:33, which says God writes His word in our hearts and minds. और पुराने नियम में यरमिया 31 उसकी 33वीं आयत में एक भविष्यवाणी है कि परमेश्वर कहता है कि मैं अपनी व्यवस्था उनको समझाऊंगा उनके हृदय में लिख दूंगा. According to Hebrews 8:10, that prophecy is fulfilled today. Today God wants to write His word in our hearts and minds. और आज वो इब्रानी 8:10 में आज के लिए जो भविष्यवाणी थी वो पूरी होती है कि परमेश्वर जो कहता है कि वो उसने अपनी व्यवस्था को मानेंगे उसके हृदय में लिखूंगा बट वी शुड टेक टाइम टू लिसन टू गॉड एंड अलाउ हिज वर्ड टू गो इनटू हार्ट्स एंड माइंड्स इट्स हार्ड वर्क पर ये हमारे लिए हमारे को इसके लिए तैयार होना है ये बड़ा मेहनत का काम है कि परमेश्वर के वचन को हम समय बिताएं उसको अपने हृदय में उतरने दें इट्स हार्ड वर्क बट वेरी एंजॉयबल वर्क बड़ा परिश्रम वाला काम है पर बड़ा आनंद वाला काम है लॉर्ड मेड अ वेरी सिंपल स्टेटमेंट कंडेंसिंग द एंटायर ओल्ड टेस्टामेंट लॉ इनटू टू लॉज प्रभु यीशु मसीह ने पूरे पुराने नियम की व्यवस्था जो थी उसको दो नियम में बदल दी इन द 613 कमांडमेंट्स इन द ओल्ड टेस्टामेंट ही कंप्राइज्ड इनटू टू लॉज 613 आज्ञाएं थी जो पुराने नियम में दी गई थी उनको प्रभु यीशु मसीह ने सिर्फ दो आज्ञाओं में उसको पूरा दो नियम में उसको पूरा कर दिया और समड अप इन टू लॉज दो ही आज्ञाओं में दो नियम में उसको पूरा निचोड़ के रख दिया इन मार्क चैप्टर 12:30-31 और मरकुस 12:31 और उसकी 31-32 आयत में फर्स्ट इज लव गॉड विद ऑल योर हार्ट सोल माइंड एंड स्ट्रेंथ पहला है कि परमेश्वर को अपने सारे प्राण से मन से बुद्धि से उसके से प्रेम रखना एंड नंबर 2 लव योर नेबर एज योरसेल्फ और दूसरा अपने पड़ोसी को अपने समान प्रेम रखना द लॉर्ड हैड वन मोर लॉ यीशु मसीह ने एक और आज्ञा उसमें डाल दी लव योर एनिमीज कि अपने वैरियों से अपने दुश्मनों से भी प्रेम करो नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल हाउ डू वी लव गॉड विद ऑल आवर हार्ट सोल माइंड एंड स्ट्रेंथ तो सबसे पहली बात कि अपने सारे प्राण अपनी बुद्धि सारी शक्ति से परमेश्वर से कैसे प्रेम करें टू लव गॉड इज टू ओबे हिम परमेश्वर से प्रेम करना मतलब उसकी आज्ञा मानना अंडरस्टैंड लविंग गॉड विद हार्ट मींस हैविंग इन हार्ट द थिंग्स दैट प्लीज गॉड और परमेश्वर से प्रेम करना मतलब ऐसा हृदय ऐसा काम ऐसा हृदय होना जो वो बातें करना जो परमेश्वर जी से प्रसन्न हो लविंग गॉड विद योर सोल मींस विद योर सोल यू प्लीज गॉड और अपने प्राण से परमेश्वर को प्रसन्न करना मतलब अपने परमेश्वर अपने प्राणों से प्राण के कामों से परमेश्वर को प्रसन्न करना लविंग गॉड विद योर माइंड मींस प्लीजिंग गॉड विद द थॉट्स दैट वी हैव इन आवर माइंड्स और अपनी बुद्धि से प्रेम करना मतलब वो विचार जो हमारे मन में आ रहे हैं उससे परमेश्वर को हम प्रसन्न करें How do you practically apply the fourth point? तो चौथी बात जो है उसको हम अपने व्यवहारिक रूप में कैसे हम उसको अमल में लाएं? Loving God with your strength. How do you love God with your strength? अपनी सारी शक्ति से परमेश्वर से कैसे प्रेम करें? The spirit is willing, the body is weak.
आत्मा तो तैयार है पर शरीर जो है वो कमजोर है. But we make the body obey what God says. With the little strength we have got, we do what God wants us to do. A simple thing like getting up early morning when God wakes you, even though we are tired. और ये हम छोटी सी सामर्थ्य परमेश्वर ने दिया, उसी से हम परमेश्वर, उसी शक्ति से परमेश्वर को प्रसन्न करते हैं. जैसे कि परमेश्वर हमारे को जब सुबह उठाता है तो हम उठ के उसके साथ समय बिताते हैं. We spend time with Him, being taught by Him about Himself, taught the Word of God, and listening to God's voice. और सुबह उठ के परमेश्वर की आवाज सुनना, उसके वचन को पढ़ना, उसके द्वारा शिक्षा प्राप्त करना. Then whatever He speaks to us, we go about fulfilling that like a slave. और जो वो हमें सिखाता है एक गुलाम की तरह उसको हम पूरा करते चले जाते हैं अपने जीवन में. Slaves work very hard. जो गुलाम है वो बहुत मेहनत करते हैं. A servant works, a slave labors. एक नौकर तो है वो काम करता है पर जो गुलाम है वो गुलामी करता है. We are called to be slaves of Christ. Romans 1:1 Paul says, I Paul, a slave of Christ called to be an apostle. The word is doulos in Greek. और हम जो है परमेश्वर के गुलाम होने के लिए बुलाए गए हैं. पौलुस रोमियो 1:1 में कहता है कि पौलुस की जो मैं मसीह का दास और प्रेरित होने के लिए बुलाया गया हूं, उसका मतलब यूनानी भाषा में डुलॉस है उसका शब्द. As we beat our bodies and make it our slaves, we receive grace from God to know Him more and more, to have fellowship with Him, and let His word go deep into hearts and minds. तो जब अपने शरीर को मारते कूटते हैं, परमेश्वर समय बिताते हैं, तो परमेश्वर और परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में जाने देते हैं, तो वो हमारे मन में वो लिख देते, छाप छप जाता है. And one simple, practical way which our laziness is manifested is when you're not punctual in things of God. और एक और तरीका जिससे हम परमेश्वर के लिए अपना जो आलस्य को दिखाते हैं वो ये है कि परमेश्वर की साथ हम समय नहीं बिताते. अनुशासन में नहीं रहते, समय में परमेश्वर का काम नहीं करते. How many church congregations in our country today start the service as proposed, as planned on time? कितनी कलीसियां हैं हमारे सामने जो कि जैसा समय बताया गया उस समय के अनुसार काम करती हूं. Because we are lazy, we are lethargic, we don't come to church on church service on time because we God understands and you know we give excuses. क्योंकि हम सोचते हैं और परमेश्वर जानता है और हम सब समय से पहुंचते नहीं, फिर बहाने करते हैं और परमेश्वर जानता है, परमेश्वर समझता है, ये बोलते हैं. We don't think that being late for a meeting of God's people and that God is present when two or three gather, He is there. We say we come late and we are keeping God waiting. We miss out on grace. और हम जो है कहते हैं कि परमेश्वर जहाँ दो तीन इकट्ठे होते हैं वहाँ परमेश्वर है, और जहाँ परमेश्वर उपस्थित है वहाँ हम समय से पहुंचते नहीं और उस अनुग्रह को खो देते हैं. When you hear the word of God being preached and take it to heart, it's the grace of God He speaks to us. और जब परमेश्वर के वचन को सुनते हैं, उसको अपने हृदय में रखते हैं, तो परमेश्वर हमसे बात करता है, ये उसका अनुग्रह है हमारे पे. Miss out on God's grace of His word teaching being taught to us simply because we're lethargic and lazy. हम परमेश्वर के अनुग्रह को, उस आशीष को खो देते हैं सिर्फ इसलिए कि हम सुस्त हैं, आलस्य करते हैं. In the Old Testament time, lethargy was actually inviting curses upon ourselves. और पुराने नियम में तो जो आलस्य करता था वो तो एक तरह से अपने ऊपर श्राप लाने वाली बातें थी. Jeremiah chapter 48 verse 10 written, woe to those who are lax in doing God's work. और यरमिया 48 उसके 10वीं आयत में लिखा है, शापित है वह जो यहोवा के काम में आलस्य से करता है. In Old Testament time, woe means curse. Today, thankfully, there are no curses for us. और पुराने नियम में हाय मतलब कि वो शापित है क्योंकि आज के नियम में हमारे ऊपर कोई श्राप नहीं है. So being late to a meeting where God's people gather together, that is a sign of lethargy and laziness, and because of that, we miss out so much of God's grace in our lives. और जब अगर हम आलस्य करते हैं, परमेश्वर की संगति में समय से नहीं पहुंचते, तो हम शापित हैं, बहुत सारी आशीषों को जो परमेश्वर हमें देना चाहता है, उनको हम खो देते हैं. Certain things God wants to speak to us early in the morning, we miss out simply because we prefer sleeping rather than beating our body and make it asleep. We have to love God with our strength, what strength we have got. और हम सुबह जो परमेश्वर हमारे को सुबह उठा के बात करने के लिए उठाना चाहता है, हम आलस्य करते हैं और परमेश्वर के से जो बात करने की जो आशीष मिली थी उसको हम खो देते हैं. और हमें जो थोड़ी सी सामर्थ्य हमें परमेश्वर ने दिया उससे हमें परमेश्वर से प्रेम करना है. The fifth hindrance in receiving outpouring of grace is resisting the Holy Spirit. और पांचवी बाधा जो हम आशीष खाने से खोने से रोक देते हैं, पाने से रोक देते हैं, वो है पवित्र आत्मा जी को के सामने बाधा बनना. When you accept Christ as Savior and Lord, the Holy Spirit comes into us as a deposit guaranteeing our inheritance. और जब हम उधार पाते हैं तो हमें पवित्र आत्मा जी एक बयाने के रूप में हमारे को मिल जाते हैं. We should not be complacent about the deposit of the Spirit.
और पर हमारे को जो ये आत्मा का जो हमारे को दान मिला है, हमारे को एक ब्याना मिला है, उसको हमारे को बड़ा हल्के से नहीं लेना। We need to be a people who are thirsty for the anointing of the Spirit. हमें तो ऐसे होना है कि हम परमेश्वर की इस आत्मा के अभिषेक के लिए प्यासे होना चाहिए। Different but then deposited an anointing is brought out beautifully by the Apostle Paul to the church in Ephesus. और एक ब्याने के रूप में दिया गया है और एक अभिषेक दिया गया है जिसको पौलुस जो है बड़ी सफाई से बहुत सुंदरता से बताता है इफिसियों की कलीसिया के समय में। In Ephesians chapter 1 verse 14 writes, for the verse 14, having believed you are marked in with the seal, the promised Holy Spirit, who was a deposit guaranteeing our inheritance. इफिसियों 1:14 में पौलुस लिखते हैं, वह उसके मोल लिए हुओं के छुटकारे के लिए हमारी मीरास का ब्याना है कि उसकी महिमा की स्तुति हो। After confirming the fact that Holy Spirit lives in us when you accept Christ, Paul goes on to write in chapter 5 verse 18. और ये जब ब्याने की बात होने के बाद पौलुस जो आगे लिखते हैं इफिसियों 5:18 में, Don't be drunk with wine, which is debauchery. Instead, be filled with the Holy Spirit. और दाखरस से मतवाले ना बनो क्योंकि उसमें लुचपन होता है, पर आत्मा से परिपूर्ण होते जाओ। And Jesus anoints us with the Holy Spirit more and more for the ministry, for effectiveness, fruitfulness, and joy of ministry. और परमेश्वर जो है हमारे को अब इस अभिषेक से भरता है, इस आत्मा के अभिषेक से भरता है, ताकि हम जो है उसकी सेवकाई में, उसकी सेवा में जो करते हैं वो और अच्छे से कर सके। Many Christians are very complacent about the deposit of the Holy Spirit. That's all. They don't seek the anointing more and more every day for service. और वो बहुत से लोग जो हैं वो इसी में संतुष्ट हो जाते हैं और कि परमेश्वर का बयाना, आत्मा का उन पर बयाना उनको मिल गया है और उसके लिए और आत्मा और उन्हें मिले और उसकी प्यास नहीं होती उनके अंदर। And the Holy Spirit poured out upon us by Jesus Christ our Lord for us to be effective in ministry. परमेश्वर की ओर से हमारे को पवित्र आत्मा बहुतायत से इसलिए मिलता है कि हम अपनी सेवकाई में प्रभावशाली हो जाएं। And they lack the power of God for serving him. और उनको परमेश्वर की सामर्थ नहीं मिलती जिससे कि उसकी सेवा कर सकें। The book of Acts chapter 1 verse 8, where the Lord told the 120 people to wait in Jerusalem to be filled with power. और यीशु मसीह ने हम देखते हैं प्रेरितों काम 1:8 में लोगों को बोला था अपने चेलों को कि तुम इंतजार करो जब तक कि पवित्र आत्मा तुम पर नहीं आ जाता सामर्थ्य से। He told them, you will receive power when the Holy Spirit comes upon you and you will be my witnesses in Jerusalem and all Judea, Samaria and the ends of the earth. उसमें लिखा, परंतु जब पवित्र आत्मा तुम पर आया होगे और यरूशलेम और सारे यहूदिया और समरिया में पृथ्वी के छोर तक मेरे गवाह होगे। You will receive power. वो कहता तुम सामर्थ पाओगे। And the word receiving is in Greek a word called lambano, which means filled and overflowing. और पाओगे जो है वो यूनानी भाषा में लंबानो शब्द से बना है जिसका मतलब है कि भरा हुआ, लबालब और उमड़ता हुआ। There's no limit to God's power flowing into our lives through the Holy Spirit's anointing. और कोई सीमा नहीं है परमेश्वर की आत्मा का हमारे अंदर भरने का, अभिषेक पाने का, परमेश्वर की आत्मा हमारे में, उसमें कोई सीमा नहीं है हमारे। In fact, John the Baptist testified about Jesus' ministry in John chapter 3 verse 34. To him God gives the Holy Spirit without measure. और यूहन्ना 3:34 में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला इस बात की गवाही देता है कि वो कहता है कि वह आत्मा नाप कर नहीं देता। So there's no limit to the anointing. इसका मतलब है कि उसके अभिषेक की, आत्मा के अभिषेक की कोई सीमा नहीं है। When you're complacent about the depth of the Holy Spirit and don't thirst for the Holy Spirit more and more, then you miss out on grace because ministry is by the grace of God. और जब हम संतुष्ट हो जाते हैं जो आत्मा हमारे को मिला उसी से, तो हम उसकी प्यास नहीं रखते आत्मा की, तो हम जो है उसकी सेवा करने में भी हम उस अभिषेक को नहीं पा पाते पूरे तरीके से। On the last day of the Feast of Tabernacles, the Lord Jesus Christ spoke in a loud voice. और टैबरनाकल का जो पर्व था, तो उसमें प्रभु यीशु मसीह जोर से एक शब्द इस बात को बोलते हैं। In John 7:37-39, he says. और यूहन्ना 7 उसकी 39वीं आयत में वो कहता है, 39वीं आयत में प्रभु यीशु मसीह खड़े होकर बोलते हैं, He was thirsty, let him come to me and drink. जो प्यासा है मेरे पास आए और मेरे पास आकर पिए। He believes in me, as the scripture has said, out of him shall flow rivers of living water. जो मुझ पर विश्वास करेगा वो पवित्र आत्मा को पाएगा और उससे जीवन के जल की नदियां बह निकलेंगी।
streams of living water flow out of him, Jesus said. अपवेशु मसीह मिला कि जीवन के जल की नदियां उसके अंदर से बह निकलेंगी. And John, who wrote the gospel, clarifies by saying, by this he meant the Spirit whom those who believed in him were later to receive. और पौलुस यूहन्ना जो इस वचन को लिखने वाले थे वो ये कहते हैं उसने ये वचन उस आत्मा के विषय में कहा जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे. Up that point, Spirit had not been given because Christ had not been glorified. क्योंकि उस समय तक आत्मा नहीं मिला था क्योंकि प्रभु यीशु मसीह अभी अब महिमा में नहीं गए थे. Glorification of Christ, him going back to God the Father. और हम आत्मा हमें तब मिली जब प्रभु यीशु मसीह पिता के पास वापस चले गए. And after going back from there, he's pouring out his spirit upon all those who are thirsty to receive. और जब प्रभु यीशु मसीह पिता के पास पहुंच गए पवित्र आत्मा हमारे पास भेजा गया ताकि जो कुछ प्यास जो कोई प्यास है उसको ये आत्मा मिले. Effectiveness in ministry is only by the anointing of the Holy Spirit. हमारी सेवकाई तभी प्रभावशाली होगी जब हमें आत्मा का अभिषेक हमारे पास होगा. In letter of Paul to the Ephesians in chapter 3 verse 7 and 8 he writes. इफिसियों तीसरा अध्याय सातवीं और आठवीं आयत में वो लिखता है. I became a servant of the gospel by the gift of God's grace given me by the working of His power. और मैं परमेश्वर के अनुग्रह के उस दान के अनुसार जो उसकी सामर्थ्य के प्रभाव के अनुसार मुझ पर दिया था उस सुसमाचार का सेवक बना. His power working in and through us is by the grace of God. उसकी सामर्थ हमारे और हमारे अंदर से काम करना ये परमेश्वर का अनुग्रह ही है. And that's by the power of the Holy Spirit given to us, power given to us by the Holy Spirit. और ये सामर्थ जो है हमें पवित्र आत्मा जो हमारे को मिला है उसकी सामर्थ से ये सामर्थ मिलता है. How does one resist the Holy Spirit? कौन कैसे कोई पवित्र आत्मा का के बीच में एक बाधा बन सके? By not being thirsty for the Spirit. He wants to anoint us, but we sort of compress it. We are not thirsty for Jesus to anoint us. हम बाधा तब बनते हैं कि परमेश्वर तो हमारे को देना चाहता है और हम प्यासे नहीं होते परमेश्वर के आत्मा के लिए. और क्योंकि जब हमारे को प्यास होगी तभी परमेश्वर हमें हमारे को ये आत्मा का दान देगा. In 1 Corinthians 12:13, Paul writes, we all been given one spirit to drink. और पहला करंथियों 12:13 में वो कहा कि हमें एक आत्मा दिया गया है सबको एक ही आत्मा से पिलाया गया है. The Bible talks about drinking of the Holy Spirit. What an amazing statement. एक बड़ी अद्भुत बात बाइबल में हम पढ़ते हैं कि आत्मा को पिलाया जाना पिलाया जाने की बात कर रहा है. How much we drink depends on how thirsty we are. और ये पिला हम कितना पिलाया जाए ये इस बात पर निर्भर करेगा कि हमें प्यास कितनी है. We are called to be people hungry for the word and thirsty for the spirit. हमें बुलाया गया कि हम ऐसे लोग हों जो परमेश्वर के वचन के भूखे हों उसकी आत्मा के प्यासे हों. Hungry for the word be manifested in us letting the word of God dwell in us richly. Colossians 3:16. और कुलुसियों 3:16 के अनुसार जब परमेश्वर के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने देते हैं तो हम उसके अनुग्रह के साथ उसमें बढ़ते चले जाते हैं. So Paul explicitly writes to the Ephesians that this power is given to him by the grace of God and we resist Jesus, the Holy Spirit, we resist power and we resist grace. और इफिसियों में पौलुस बता रहा है कि ये जो सामर्थ है परमेश्वर के आत्मा के द्वारा से हमें मिलता है और जब आत्मा के सामने बाधा बनते हैं तो हम इस अनुग्रह को आने से बाधा बन जाते हैं अपने जीवन में. नेक्स्ट वर्स 8th वर्स ही राइट्स और आठवीं आयत उसमें हम पढ़ते हैं उसे अगली आयत में. Although I'm less than the least of all God's people, this grace was given to me to present as the unsearchable riches of Christ. और वो कहता है मुझ पर जो सब पवित्र लोगों में से छोटे से भी छोटा था यह अनुग्रह. It's important to understand. Although I am less than the least of all God's people, not our part. हाँ, मैं कहता हूँ छोटे से भी छोटा हूँ. Yeah. In other words, after became an apostle, he says, "I am still less than the least of all God's people." और वो एक पौलुस प्रेरित बनने के बाद भी बोल रहा है कि मैं छोटे से भी छोटा हूँ. Somebody becomes an apostle, say, "Oh, I was once a terrible sinner. Now I am an apostle." But here he says, "I am even now less than the least of all God's people." कोई कह सकता है कि मैं तो पहले पापी था पर अब मैं प्रेरित बन गया हूँ पर परमेश्वर पौलुस कह रहा है कि मैं तो अभी भी छोटे से भी छोटा हूँ. And that shows his humility. ये उसकी नम्रता थी. God uses us because we are available for him, not because we qualify for ministry. परमेश्वर हमारे को इसलिए बुलाता है कि इसलिए कि उसने हमें बुलाया है अपनी सेवकाई के लिए ये नहीं कि हम उसके लायक थे. And therefore all of us can receive the anointing, so don't limit God's power working in us and through us. तो परमेश्वर के आत्मा हम सबको हम पा सकते हैं इस अनुग्रह को हम पा सकते हैं
और हमें इसके लिए बाधा नहीं बननी इस चीज में. The sixth method by which we can receive more and more grace from God is by being gracious to people. और छठी बात जिससे हम परमेश्वर के अनुग्रह को और अधिकाई से पा सकते हैं वो ये है कि हम लोगों के ऊपर अनुग्रह करें. I touched upon that last week also. और इसको पिछले हफ्ते भी भाई ने थोड़ा सा समझाया था. How the nature, the word of God reveals God's nature. कैसे परमेश्वर का वचन जो है परमेश्वर के स्वभाव को दिखाता है, उसके चरित्र को दिखाता है. Whatever he gives to us when we share with people, he gives us more to share. और जो परमेश्वर ने हमें दिया है, जब हम उसको लोगों के साथ बांटते हैं, तो परमेश्वर हमारे को और देता है ताकि हम और बांट सकें. In 2 Corinthians 9:10, in the context of money, Paul writes. और दूसरा कुरिन्थियों 9:10 में पैसे के बारे में पौलुस ऐसे लिखता है. He who supplies seed to the sower and bread for food will supply and increase your store of seed. So, जो बोने वाले को बीज और भोजन के लिए रोटी देता है वह तुम्हें बीज देगा और उसे फलबंद करेगा तुम्हारे धर्म के फलों को बढ़ाएगा. The context here is financial resources. Whatever God gives to a hand, you share, he'll give you more. और यहाँ पे जो बात है वो पैसे की बात हो रही है कि परमेश्वर जो भी हमें देता है उसको हम बांटते हैं, परमेश्वर हमारे को और देता है. And that is applicable to all aspects of whatever God gives us. और ये बात जो भी चीज परमेश्वर ने हमें दी है हर बात में के लिए ये चीज उसी के लिए लागू होती है. Okay, that reveals God's nature. क्योंकि ये परमेश्वर के स्वभाव को प्रकट करता है. What he gives to us when he share, he gives us more. जो परमेश्वर ने हमें दिया है उसको हम बांटते हैं, परमेश्वर हमारे को और देता है. Also applicable to the grace of God. और ये परमेश्वर के अनुग्रह पे भी ये बात लागू होती है. He's given us so much of grace. उसने हमारे को इतना अनुग्रह दिया है. He's gracious to us. हमारे को इतना हमारे पे इतना अनुग्रहकारी है. He blesses us so much even though we don't deserve it. हमको आशीष देता है जबकि हम उसके लायक भी नहीं है. In turn, he may be gracious towards people. और उसके बदले में हमें भी लोगों के लिए ऐसा ही अनुग्रहकारी होना है. Speak words of grace and do works of grace. हम उनको अनुग्रह की बातें करें उनके साथ और अनुग्रह के काम करें उनके लिए. And sometimes we think, oh, I can't forgive this person. Doesn't deserve forgiveness. और हम कई बार बोलते हैं नहीं ये व्यक्ति तो मैं माफी के लायक नहीं है, ये इसको मैं माफ नहीं कर सकता. We don't deserve forgiveness, but God forgave us on the cross unconditionally. हम भी इस माफी के लायक नहीं थे पर प्रभु यीशु मसीह ने क्रूस पे हमारे को बिना शर्त के माफ किया. So we may be gracious. ताकि हम जो है अनुग्रहकारी बन सकें. We were enemies of God, Colossians 1:21, but he loves us. और कुलुसियों के पहले अध्याय के किसी आयत के अनुसार हम तो परमेश्वर के वैरी थे पर परमेश्वर ने अपना अनुग्रह हमारे पे किया. While we were enemies, he died for us. While sinners, he died for us. जब हम पापी थे तभी परमेश्वर ने हमसे प्रेम किया. So we love enemies. We are gracious towards enemies too. और इसीलिए हमें भी अपने वैरियों से प्रेम करना है, उनसे उन पे अनुग्रह करना है. And the more we are nice to people who are nasty towards us, we manifest grace and we'll receive more grace from God. और जब जो लोग हमारे साथ बुरा करते हैं उन पे अनुग्रह हम दिखाते हैं तो परमेश्वर हमारे को और अनुग्रह देता है. First Peter 3:9 says, पहला पत्रस 3:9 में लिखा है, Don't repay evil with evil or insult with insult, but with a blessing. बुराई के बदले बुराई मत करो, न गाली के बदले गाली दो, पर उसके विपरीत आशीष ही दो. For this you are called to inherit a blessing from God. क्योंकि तुम आशीष के वारिस होने के लिए बुलाए गए हो. And the apostle Paul clearly wrote to the Corinthians in 1 Corinthians 4:12, when we are cursed, we bless. और पौलुस इस बात को बड़े सफाई से बताता है पहला कुरिन्थियों 4:10 में कि जब तुम्हारे को पहला कुरिन्थियों 4:12 में लोग बुरा कहेंगे तुम आशीष देते हैं, वे सताते हैं, हम सहते हैं. When you're persecuted, we endure. और जब वे सताते हैं हम सहते हैं. When they're slandered, we answer kindly. वे बदनाम करते हैं तो हम उनके लिए विनती करते हैं. That's being gracious towards people. और ये है लोगों के ऊपर अनुग्रहकारी होना. They curse us, a normal tendency is to curse back, but we don't curse back, we bless them. That is being gracious. वो हमारे को श्राप देते हैं क्योंकि वो तो उनका स्वभाव है, उनके लिए स्वाभाविक सी बात है, पर हम उसको श्राप नहीं देते, हम उनको उनको आशीष देते हैं. Now we understand how God's grace was poured out upon the apostle Paul, also upon us when he put away all these hindrances. अब हम देखते हैं कैसे पौलुस के ऊपर यह अनुग्रह हुआ और कैसे यह अनुग्रह हमारे पे भी हो सकता है जब हम सारी बाधाओं को अपने जीवन से हटा देते हैं. May God bless us as we take this word sincerely into our hearts and apply in our lives. परमेश्वर इन वचनों पे आशीष दे और हमारे को सहायता करे कि हम इन भारी बातों को अपने हृदय में सच्चाई के साथ अपने जीवन में अमल में लाने दे.
The best way to get the most out of God's word is to obey God. परमेश्वर के वचन से सबसे ज्यादा आशीष पाने का सीधा सा तरीका है कि उसकी आज्ञाओं को माने. So remove all pride. सारे घमंड को हटा दें. Remove all bitterness. सारी कड़वाहट को हटा दें. Remove all idols. सारी मूर्तियों को अपने जीवन से हटा दें. Work hard. परिश्रम करें. Don't resist the Holy Spirit. पवित्र आत्मा जी के सामने बाधा ना बने. And be gracious to people who don't deserve our grace. और उन लोगों पर अनुग्रह करें जो उसके योग्य भी नहीं है हमारे हमारे जीवन में. Just like in the case of the Apostle Paul, Lord will pour out His grace upon us. और जिस तरह से पौलुस के ऊपर परमेश्वर का अनुग्रह हुआ, उसी तरह से परमेश्वर अपना अनुग्रह हमारे पर भी उंडेलेंगे. May God bless each one of us. परमेश्वर हम सबको आशीष दे. Thank you, brother.